मैं सेट्रिजिन टैबलेट हूँ। एलर्जी, स्नीजिंग और ईचिंग पर कंट्रोल करती हूँ। नोज, आईज और स्किन के एलर्जिक रिएक्शंस को शांत करने में मदद करती हूँ। ये हिस्टामाइन के इफेक्ट को ब्लो करता है, जिसकी वजह से स्नीजिंग, रनिंग नोज, वोटरी आईज और स्किन ईचिंग जैसे सिम्टम्स में राहत मिलती है। सीजनल एलर्जी हो, डस्ट से प्रॉब्लम हो या स्किन पर एलर्जी रेसिस हो, सिट्राजिन सिम्टम्स को शांत करने में मदद करता है। अक्सर इसे रात में लेना बेहतर होता है, क्योंकि कुछ लोगों को इसे लेने से डिजीनेस या नींद ज्यादा महसूस होती है।